हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। अगर आपके एम्पलीफायर में हमिंग की प्रॉब्लम आती है तो आपको सबसे पहले एम्पलीफायर के हीट सिंक से एक वायर कनेक्ट करके आप ट्रांसफार्मर के बॉडी में या फिर रिव्यू मीटर के जिसे वॉल्यूम वाला वहाँ पर उसके बॉडी पे लगा दीजिए, या फिर ब्लूटूथ पैनल के ग्राउंड में लगा दीजिए, या फिर बड़े वाले कैपेसिटर के ग्राउंड में लगा दीजिए। आपका कोई भी हमिंग नहीं आएगा। और तब पर भी हमिंग आती है तो आपको जितने भी ग्राउंड है वहाँ पर सब में आपको बारी बारी से कनेक्ट कर लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए।